बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अब्दुल गफ़ार और आप देख रही हैं विलेज लाइफ मूवी। दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं। तो मुल्क में और मुल्क से बाहर जो दोस्त मेरे इस चैनल को पसंद कर रहे हैं, मेरी वीडियो को लाइक कर रहे हैं, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूं। दोस्तों, आपके तामन से, आपके प्यार से और आपकी सपोर्ट ही से मैंने यहाँ तक का सफ़र तय किया है। मैं अपनी वीडियो को शुरू करूँ एक छोटी सी बात कि अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक कर दें, फैमिली मेम्बर के साथ, दोस्तों के साथ इसको ज़रूर शेयर कर दें। और जो दोस्त नए हैं वो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सके।